सब मेरे पाँव की हड्डियों में बहुत शदीद दर्द होता है 2 महीने से। खा खा के मैंने टेस्ट मैंने सारे करवाए, ये टेस्ट ठीक है, शुगर ठीक है, लेकिन डॉक्टर ने एक नंबर से आया खून की कमी का। तो एड़ियाँ मैं आपको क्या बताऊँ, सुबह के टाइम में बस में गए तो बच्चे की दूध के लिए मुझको लगता है बस मेरा बैलेंस सही रहेगा। आगे पीछे साथ पट्टियों में खिंचाव बहुत ज़्यादा आ जाता है। कमर में नीचे भी दर्द है? कभी कभार इस तरह रेगुलर नहीं है। पूरी टांग में दर्द नहीं आता? सिर्फ पेट के ऐसे- साइड पे सिर्फ दर्द नहीं ऐसे- आता? कहीं नहीं, सिर्फ ये मेरी हड्डी। बस ये ऊपर खिंचाव है, प्रेशर है कमर प्रेशर पे। बहुत, मैं कहती हूँ बहुत मजेदार चीज़ हो कि मैं अपने अंदर पकड़ करूँ। फिर मेरी बेटी है माशाल्लाह फर्स्ट ईयर में, उसको मैं कहती बेटा आप खड़े होकर खड़ाके निकले मेरे। अब मैं कहते किसी के बस बहुत पक्का किसी ये काम नहीं करना आपने किसी सूरत, इसको दबाना नहीं है, इसकी मालिश नहीं करनी। नहीं मालिश वगैरह तो ठीक है, तो हाँ। एड़ियों में डॉक्टर साहब ये अभी मैंने दवाई खाई है ना, मैं करती हूँ हालांकि देखें इधर साल उधर करें, टांगे इधर करें, सीधा हो गया। बिल्कुल सीधा। जिस्म को भी बिल्कुल सीधा रखें, ढीला छोड़ दें जिस्म को। बाजू सीधे नीचे की तरफ करें, गर्दन को ढीला छोड़ें, इधर जूड़ा नहीं बनाना, ठीक है, इधर बनाना है जल्दी। गर्दन को ढीला छोड़ें, बिल्कुल ढीला छोड़ें। ढीला छोड़, ढीला छोड़, ढीला छोड़, ढीला छोड़, परेशान नहीं होना। अभी उठे साइड करवट पे उठे, बाजू की जोर पे उठना है, कमर की जोर नहीं डालना। कंधों का खिंचाव, प्रेशर चेक करें, ठीक हुआ। गर्दन को ऊपर नीचे करें, कंधे हल्के हुए हो गए, प्रेशर खत्म हो गया। अरे बहुत ज़्यादा वजन था, मैं बोलती किस तरीके से ये उतरेगा। सांस लेने में मुश्किल तो नहीं होती? वैसे कभी कभी मेरा सांस उठने लग जाता है, जैसे बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी हो ना, तो मेरे से सांस भी नहीं लिया जाता, क्योंकि मैं जाकर मेरे डॉक्टर हल्का सा ऑक्सीजन लगाते हैं मुझे तब। उल्टा लेट, उल्टा लेट, उल्टा लेटें, उल्टा, बिल्कुल उल्टा लेटें। बाजू पीछे की तरफ करें, अपनी चिन को ऐसे इसके ऊपर रखें, बॉडी को, गर्दन को सीधा रखना है, ठीक है। लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें, फिर लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें, फिर लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें, लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें, फिर लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें, फिर बाहर निकालें, बस। अभी उठे साइड फॉरवर्ड को होके, गिरना नहीं है ना आपको। जी आप चेक करें, और स्पून मिला, रिलैक्स हुआ। अभी आपको घुटनों में है पेन? नहीं सिर्फ पाँव का है? सिर्फ ये जगह मेरी है, इतने तरह आगे नहीं आते, सिर्फ ये चीज़ है। ये बेसिकली होता है दर्द कैल्शियम की कमी की वजह से। ऐसा वो भी मैंने 2 महीने तो खाते रहो तो ठीक है। हाँ, वो कैल्शियम की कमी एक की दिन भी वजह ना से। खाओ ना तो बस मेरा क्योंकि ये जो दर्द है ना, ये कैल्शियम की कमी का दर्द है आपको। अच्छा। वो आप कैल्शियम लेंगे तो वो ठीक होगा। बाकी जो नर्वस सिस्टम का जो प्रॉब्लम होता है ना, जिस वजह से खिंचाव, प्रेशर, सांस लेने में मुश्किल, कमर का दर्द, घुटनों का दर्द, वो हमारा काम है, चल ठीक है। ठीक है।